गाइस सबसे पहले आप इस वीडियो को देखो, फिर हम लोग पढ़ते हैं इसके फनी कमेंट्स। हाँ भाई, नहीं मानोगे? मानूंगा मैं भी नहीं। तुम्हारे दिल दिमाग किडनी फेफड़े हर जगह मैथमेटिक्स चलेगी, बस ध्यान से देख। चलिए शुरू करते हैं। ओ मम्मी रे, मुझे जबरदस्ती पढ़ाया जा रहा, मेरे साथ अन्याय हुआ है, चीटिंग करता है तू, चीटिंग। जबरदस्ती पढ़ा रहा है मास्टर, दारू दिखा के दूध पिला दिया। सर कुछ भी कहो, लड़कियां बहुत अच्छी लाते हो।